أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. هو محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار أشداء والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ
ضل واستوى على سوقه يعجب الزرع ليغيظ بهم الكفار وعد صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين. پروگرام رحمت رمضان کی سحر ٹرانسمیشن سے آپ کا میزبان نذیر احمد غازی حاضر ہے. ناظرین اکرام، اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب قرآن حکیم کتاب الشفا سے تلاوت قرآن حکیم فرما رہے تھے قاری محمد ذی شان حنیف. ناظرین اکرام، آج کا ہمارا موضوع وہ ہے، جب اس موضوع پہ بات ہوتی ہے تو غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے جذبے خیالات کو عظمتیں اور رفعتیں ملتی ہیں، اور اہل نظر جو ہیں وہ تو اپنی محبت میں پھر وہیں پہنچ جاتے ہیں. اور یہ مارکہ کیسا تھا، اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں اس کا ذکر فرمایا، وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور بے شک مدد کی تھی تمہاری اللہ تعالیٰ نے میدان بدر میں، حالانکہ تم بالکل کمزور تھے، پس ڈرتے رہا کرو اللہ سے تاکہ تم اس بر وقت مدد جو آپ کو آئی تھی اس کا شکر ادا کر سکو. یہ وہ مارکہ تھا حق و باطل کا، پہلا بڑا مارکہ جو اسلام اور کفر کے درمیان ہوا ہے، اور وہ مارکہ جو ایک طرف اللہ تعالیٰ کو وحدہ لا شریک ماننے والے اور دوسری طرف 360 بتوں کے پجاری آئے تھے. اور یہاں میں یہ بات بھی عرض کر دوں کہ جب ابو جہل جو تھا وہ وہاں سے مکہ سے تیار ہو کے آیا، اس کو اطلاع مل گئی تھی، وہ تفصیلات میرے اسکالر آپ کو بتائیں گے، کہ ابو جہل جس کے قافلے کو ڈر تھا کہ راستے میں مسلمان ہمیں روک لیں گے، ہمارا سامان چھین لیں گے، وہ قافلہ بھی ان کا پہنچ گیا تھا مکہ، اس کے باوجود وہ نخوت اور غرور میں بھرا ہوا، اس نے جو بات کہی وہ بڑی عجیب تھی. اس نے کہا بات یہ ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ صرف ایک وحدہ لا شریک اللہ ایک ہے ان کے ساتھ، اور ہمارے ساتھ لات ہے، حبل ہے، منات ہے، ہمارے ساتھ جو ہمارے دیگر بت ہیں، ہمارے حبل ہمارے ساتھ ہے، تو ایک جو ہے وہ 360 کا مقابلہ کیسے کر سکے گا. لیکن تاریخ نے ثابت کیا، اور آج تک اور تا قیامت یہ رہے گا، جو لوگ اللہ تعالیٰ کو وحدہ لا شریک مانتے ہیں الٹیمیٹ کامیابی کامرانی انہی کے قدم چومتی ہے، اور جو اللہ کے علاوہ مانتے ہیں وہ مورتیوں کے سامنے سر جھکانے والے جو ہیں، اللہ وحدہ لا شریک کے سامنے جن کی جبینیں نیاز جھکتی ہیں ان کا مقابلہ کبھی کر نہیں سکتے. یہ وہ پہلا مارکہ تھا، اور یہاں پہ اس کی تفصیلات تو بعد میں ہم آپ کو عرض کریں گے، لیکن ایک بات جو ہے یہ ثابت کر دی اسلام نے کہ سب سے بڑا رشتہ جو ہے وہ دینی رشتہ ہے. خونی رشتے، مال کے رشتے، دنیا کے رشتے سب ہیچ ہو گئے، اور یہ ثابت کر دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے. آپ دیکھیں نا کہ وہاں پہ آدمی حیران ہو جاتا ہے کہ کدھر کون کھڑا ہے، سیدنا امیر حمزہ کھڑے ہیں، سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کھڑے ہیں، عبیدہ بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک طرف، شہید بدر یہ ایک طرف ہیں، دوسری طرف کون ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس کو زبردستی اگرچہ کفار لائے تھے، حضرت علی کے بھائی عقیل جو ہیں وہ اس وقت دشمنان اسلام کی صفوں میں کھڑے ہیں، اور نوفل بن حارث جو ہیں یہ عبیدہ بن حارث کے سگے بھائی جو ہیں وہ دوسری طرف، حضرت علی کے یہ چچا زاد بھائی بھی ہیں. دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں سیدنا صدیق اکبر کھڑے ہیں مسلمانوں کی صفوں میں، تو اور بیٹا عبد الرحمن دوسری طرف ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قربان جائیں، سکا مامو آس جو تھا اس کی گردن وہی میدان بدر میں اتاری تھی کہ تم رسول اللہ کے دشمنوں میں ہو. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت ابو عبیدہ بن جرہ کے والد جرہ جو تھے وہ بڑے الٹ پلٹ کے حملے کر رہے تھے مسلمانوں پہ، جرہ کو خود اپنے ہاتھ سے جہنم رسید کیا، ابو عبیدہ بن جرہ جو تھے جرنیل اسلام جو تھے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھائی جو تھا
अबू अज़ीज़ वो गिरफ़्तार हुआ और जब मुसलमान मुजाहिदीन और सहाबा उनकी जो बाजू कस रहे थे तो पास से गुजरते हुए कहते हैं ये बड़ी अमीर माँ का बेटा है, इसके ज़रा हाथ ज़ोर से कसना, ज़्यादा फ़िदिया मिलेगा। तो अबू अज़ीज़ ने जवाबन कहा, भाईजान शायद आपने पहचाना नहीं, मैं आपका भाई हूँ। अबू अज़ीज़ कहा, तुम मेरे भाई नहीं हो, मेरे भाई वो हैं जो तुम्हारे हाथ इस वक्त बांध रहे हैं। तुम रसूलल्लाह के दुश्मनों में जो चला जाए, हमारा उससे क्या रिश्ता हो सकता है? ये क़यामत तक के लिए सहाबा किराम ने तय कर दिया। फिर हज़रत अबू हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के वालिद उतबा, भाई वलीद, चचा शैबा, तीनों वहाँ पे कत्ल हो जाते हैं मैदान बदर में, तीनों जहन्नुम रसीद होते हैं। और अबू हुज़ैफ़ा जो है वो ज़रा परेशान नज़र आए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, हुज़ैफ़ा क्या बात है, उनके कत्ल पे तुम परेशान हो? कहा, या रसूलल्लाह ये बात नहीं है, मुझे ये ख्याल आ रहा है कि मेरा वालिद तो बड़ा दानिशमंद आदमी था, बड़ा समझदार था, काश मेरे वालिद ने कलमा पढ़ के और गुलामा ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सफ़ में शामिल हो गया हो। तो नाज़रीन इकराम, ये जो 313-7-1000 पर गालिब आए थे, तो मुसलमानों ने यह भी साबित कर दिया कि जिनका यकीन न तेगो तीर पर तकिया, न खंजर पर, न गाल, न भाले पर भरोसा था, तो एक सादी सी काली कमली वाले पर जब अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यकीन कामिल होता है तो फिर किल्लत व कसरत के पैमाने ख़त्म हो जाते हैं। मुसलमान पूरी तारीख आलम में कभी भी किसी जंग में, ये मैं एक तालिब इल्म तारीख का दावा करता हूँ, कभी मुसलमान कसरत में नहीं हुए, लेकिन ये जो किल्लत है ये अल्लाह के फजल से वो कसरत पे गालिब आ जाया करती है। कुरान ने कहा, बाज़ुकात वो जमातें जो छोटी होती हैं तादाद में, वो अल्लाह का फजल और उसकी मदद शामिल होती है, वो बड़ी जमातों पे गालिब आ जाती हैं इंशाअल्लाह ताला। ये जो अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलल्लाह की सदाएँ यूरोप के जो फ़िज़ाओं में गूंज रही हैं, ये उसी का जो है आज सदका है। और ये अजाने गूंजे ही दुनिया के कोने कोने में, अल्लाह अकबर की सदाएँ और अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाएँ ये गूंजेंगी, गूंज रही हैं, और इंशाल्लाह आप देखेंगे वो वक्त जल्द आने वाला है जब ये खुशखबरियाँ, ये कामयाबियाँ, ये कामरानियाँ हमारे कदमों में होंगी। बहुत ज़्यादा जो है ग़ज़वा बदर, इसके हवाले से बड़ी मारफत की बातें आज मैंने आपको सुनानी है, लेकिन मैं अपने मेहमानों का तारुफ करा दूँ। जनाब मेरे साथ अलामा मोहम्मद अहमद बरकाती हैं, कई किताबों के मुसन्निफ़ हैं, उनके साथ मारूफ़ आलम दीन अलामा बदरुज़्ज़मान कादरी हैं, और मुझे जॉइन करें, ब्यूरोक्रेट थे पहले जनाब कैप्टन रिटायर्ड जहांगीर अहमद साहब, कप्तान साहब चूँकि फ़ौज से ताल्लुक़ रहा है, तो मैं समझता हूँ कि आज हमें एक वो भी बंदा चाहिए था जो मैदान कारजार जिसने देखा हुआ हो और उसकी टेक्निक समझता हो, क्योंकि इसमें बड़ी टेक्निकल बातें भी हुई हैं, वो क्या हुई है वो हम आपको बाद में बताएंगे। मैं शुरू कर रहा हूँ हमारी महफिल को जो हमेशा बाज़ौक बनाते हैं, मेरे मेहमान बनते हैं जनाब शेर मियां दाद। शेर मियां दाद, कपड़े ज़बरदस्त रोज़ पहनते हो, अब तुम्हारा मुकाबला कैसे किया जाए? जी क्या सुनाएंगे आप? ये घर वालों की मेहरबानी है जी। अच्छा, ये बेगम की मेहरबानी? हाँ जी, हाँ जी। अच्छा ठीक है। नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी, तू कुजा मन कुजा, तू अमीर हरम मैं फकीर है जी। तू पूजा मन पूजा,
अता किया मुझको दर्द उल्फत कहाँ थी ये पुरखता की किस्मत अता किया मुझको दर्द उल्फत कहाँ थी ये पुरखता की किस्मत मैं इस कर्म के कहाँ तक काबिल हुजूर की बंद परवरी है तू कुजा मन कुजा वेलकम बैक नाज़रीन कराम। आज जो कारी साहब ने कारी ज़ीशान ने तलावत में जो आयात मुबारक पढ़ी उसमें अल्लाह ताला ने तारुफ कराया है मुहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मा अशिद्दाउ अलल कुफ्फार रुहमाउ बैनहुम कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुहम्मद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं और इनके साथी जो हैं इनका तारुफ यह है कुफ़ार के मुकाबले में बड़े सख्त हैं। जब कुफ़ार के मुकाबले में आते हैं तो इनके दिल में कोई खौफ कोई डर किसी किस्म का नहीं होता। सहाबा जो है मैदान जंग से भागते नहीं ये मैदान जंग की तरफ भागते हैं और इनके जज्बात जो सहाबा जवान थे जो बड़ी उम्र के थे उनका तो मामला अलग उनके जज्बे तो सुभान अल्लाह वो हम आपको सुनाएंगे। नन्हे बच्चे जो थे अभी नाबालिग उनमें देखिए कि ज़ैद बिन साबित को हुज़ूर सल्लम को वापस करना पड़ा कि नहीं तुम इसमें शामिल हो सकते। अनस बिन मालिक जो हैं वो कहते हैं या रसूल मुझे जाने दें। राफे बिन खुदैज कहते हैं मुझे जाने दें। जनाब जाबिर कहते हैं या रसूल हमें जाने दें मिन्नतें कर रहे हैं। फरमाया नहीं तुम अभी बच्चे हो। मुअव्वज़ और मास जो थे जिन्होंने अबू जेल को जहन्नुम रसीद किया था उनको कैसे शामिल किया ये भी आपको बाद में बहुत दिलचस्प वाक़या बताएँगे। लेकिन सहाबा की ज़िंदगी का नस्बुलैन क्या था वो हफीज़ जलंधरी की ज़ुबान में मैं चंद अशार आज तरन्नुम से नहीं सुनाऊँगा वैसे ही सुनाऊँगा चूँकि वक्त जो है वो मेरे लिए कम होता है तो इसलिए मैं सुना सकता हूँ। जो हफीज़ जलंधरी ने नक्शा खींचा है ना जी शाहनामा इस्लाम में ऐसा मैंने किसी किताब में नहीं देखा। जो नक्शे उसने सारे बदर के खींच दिए वो कहते हैं कि सहाबा का नस्बुलैन क्या था। समा सकती है क्यों कर हुब्बे दुनिया की हवा दिल में बसा हो जबकि नक्शे हुब्बे महबूबे खुदा दिल में और मोहब्बत की मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है और मोहम्मद की ग़ुलामी है सनद आज़ाद होने की खुदा के दामने तौहीद में आबाद होने की और मोहम्मद की मोहब्बत आने मिल्लत शाने मिल्लत है मोहम्मद की मोहब्बत रूह मिल्लत जाने मिल्लत है और मोहम्मद की मोहब्बत खून के रिश्तों से बाला है ये रिश्ता दुनियवी कानून के रिश्तों से बाला है मोहम्मद है मताए आलम ईजाद से प्यारा पिदर मादर बरादर माल जान औलाद से प्यारा और यही जज्बा था इन मर्दान गैरत मंद पर तारी दिखाई जिनके हाथों हक ने बातिल को निगो सारी। जी अलामा साहब ये नस्बुलैन था गैर मशरूत मोहब्बत लाबादूफादारी उस ज़ात पाक से थी फिर कामयाबियों ने कैसे कदम चूमे क्यों आजी बारकाए बद्र। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलकद नसरकुमुल्लाहु बिबद्रिन वअन्तुम अज़िल्ला सदकल्लाहुल अज़ीम। गाजी साहब ये यौमुल फुरक़ान है बाकी अय्याम के नाम लोग खुद रखते हैं लेकिन ये वो अज़ीमुल मर्तबत दिन है जिसका नाम अल्लाह ने कुरान मजीद में खुद रखा है यौमुल फुरक़ान हक और बातिल में तमीज़ करने वाला फ़र्क करने वाला अलग-अलग करने वाला। तो ये असल में तसलसल है
उस वाक़े का जो जन्नत के अंदर शैतान ने हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को बहकाने की खातिर किया था, और अल्लाह ताला ने उस वक्त से ये फ़र्क कर दिया है और जन्नत सतीजा कार रहा है अजल से ता इमरूज। इमरूज का इमरूज मतलब है आज, आज के दिन तक, और ये इमरूज जब भी पढ़ेंगे वो तब भी इमरूज ही होगा। तो यहाँ पर ये बात हमें सोच लेनी चाहिए कि जब हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ज़मीन पर आए हैं तो जन्नत की कुछ अच्छाइयाँ आईं, और जो जन्नत के अंदर इसने बुराई पैदा कर दी थी उसका भी तसलसल आया। जिस तरह के अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़ाते मुकद्दसा के साथ अंबिया की तादाद के बराबर 1,24,000 पौधे भी अता फरमाए, आप ज़मीन पर लेके आए वो दुनिया में फैले। अब शैतान का काम, अब आ गए बद्र, ये हुआ क्यों? ये असल में कोई सोच भी नहीं सकता था कि जो मुसलमान 13 बरस तक कुफारे मक्का के जुल्म सितम का शिकार रहे हैं, सिर्फ 1.5 साल के अरसे के अंदर उनके ऊपर दोबारा जंग मुसल्लत की जाएगी। इससे आप मुशरिकीन के कुफार की 18 माह बाद इतना जी 1.5 साल रबीउल अव्वल शरीफ में हिजरत हुई है तो रमजान उल बारक 18 माह बनते हैं। तो अब आप ये सोचिए कि इसका मतलब है कि कुफार की ये शुरू से मेंटेलिटी रही है कि मुसलमान अमन और सुकून से रहे, उनको ये बर्दाश्त नहीं होता। सही, तो ये उस वक्त से शुरू है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मदीना मुनव्वरा के अंदर अपनी हुकूमत कायम फरमाई तो उस वक्त आपने तमाम उसूलों के मुताबिक जहां जहां सरहद थी मदीना मुनव्वरा की, वहां की सिक्योरिटी बहसीयत सरबरा आपके जिम्मे लाजिम थी। आपने वहां पर लोगों को भेजा, मुतय्यन किया मुख्तलिफ सहाबा को, और अबू सुफियान जो काफिला लेकर आ रहा था उस वक्त शाम से, और जिसके अंदर पूरे मक्का के हर घर ने इन्वेस्टमेंट की हुई थी और बहुत ज्यादा प्रॉफिट लेके आ रहा था, तो उसने फिर जब ये पैगाम भेजा तो वो लोग बज़ाहिर तो अपनी दौलत और रकम बचाने के लिए, लेकिन दर हकीकत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने के लिए उन्होंने पूरी प्लानिंग की और वहां से निकल पड़े। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने सहाबा इकराम को चाहते तो ऑर्डर देते तो फौरी ऑर्डर फारूबे सब उसकी ताबेदारी करते, लेकिन आपने ये स्ट्रेटेजी इख्तियार की कि इनके अंदर से जोश जोशो जज्बा निकले। आपने एक एक से पूछा, वो दिखाने के लिए, आने वाले लोगों को दिखाने के लिए कि देखो मेरा और दीगर दुनिया के लीडरों का ये फर्क है, मेरे जाने जबरदस्ती नहीं हम लाते, हमारे साथ जो आते हैं वो अपनी मोहब्बत के साथ हैं, ये इजहार था। तो यहाँ पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब निदा दी तो हजरत साद बिन मुआज़, हजरत साद बिन उबादा, हजरत हब्बाब बिन मुनज़र, हजरत मिकदाद और दीगर तमाम ने अपने जब जज्बात का इजहार किया तो आपने फरमाया चलो निकल पड़ो। अब 313 सहाबा इकराम है, इनमें से 60 मुहाजरीन है और 253 अंसार से आबा है। ये जब यहां से रवाना हुए तो रास्ते में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ परचम भी अता फरमाए, हजरत साद बिन मुआज को कबीला औस का, हजरत हुबाब बिन मुनज़र को आपने हजरत का, और इनका हजरत मुसअब बिन उमैर को अता किया, और हजरत मौला अली मुर्तजा शेरे खुदा सैयदा आयशा सिद्दीका तय्यबा ताहरा का दुपट्टा मुबारक जो था एक वो परचम बनाया जी, स्याह रंग का था परचम। तो ये हज़रत सैयदना मौला अली मुर्तज़ा शेरे खुदा को अता फरमाया। इस तरह आप जब मैदान कारजार में गए 80 मील दूर जब वहाँ पर पहुँचे तो कुफार का लश्कर पहले पहुँच चुका है, उन्होंने क्या वहाँ पर आग लगाई एक दूसरे को, किस कदर उन्होंने इमोशनल करके दौलत भी रकम भी और फ्यूचर भी दिखा करके तुम्हारा तब सेफ होगा जब मुसलमान नऊज़ुबिल्लाह सफ़े हस्ती से मिट जाएंगे। तो मुसलमान तो कायनात के अंदर तहफ्फुज़ करने के लिए है, अल्लाह की कुदरत के तहफ्फुज़ के लिए है, दिफाई जंग, दिफाई जंग, दिफाई जंग मुसल्लत हो गई। आपकी तरफ आ जाता हूँ, अबू जहल ने जी बड़ी जबरदस्त, वो फायरी स्पीकर था, बड़ी जोरदार उसने वहां पे खिताब किया, तकरीर की, और वो बार बीक्यू बाकायदा वहां पे उन्होंने किया और सारा कुछ किया, उसने बड़ा तैयार किया हुआ था। फिर हुआ क्या, अब कैसे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुआ फिर ये कि अबू जहल की सारी काविशें कोशिशें उसकी सही सहाबा के जज्बों के आगे बांध पड़ गईं। आप अगर गज़वा बदर को गहराई में जाके देखें तो आपको ये चीज़ महसूस होगी कि ये जंग जज्बों के अतबार से लड़ी गई है, इसके पीछे जज्बा कार फरमाता, इश्क रसूल का जज्बा, जज्बा मोहब्बत रसूल का जज्बा था। और मैं तो हमेशा कहता हूं कि जंगें जो हैं वो जज्बों से लड़ी जाती हैं और जज्बों से जीती जाती हैं, इसके लिए ना तो अफरादी कुव्वत दरकार ज़्यादा होती है और ना इसके लिए ज़्यादा अस्करी कुव्वत दरकार होती है। अस्करी कुव्वत के बावजूद, अफरादी कुव्वत के बावजूद लोगों ने जंगें हारी, लेकिन ग़ज़वा बदर ने अक़वाम आलम की तारीख पर अनमिट नकूश छोड़े और ये पैगाम दे दिया कि लोगों याद रखो कि बसाओकात बेसर समानी के आलम में भी अफरादी कुव्वत कम होते हुए भी और अस्करी जो आलात हैं उनके कम होते हुए भी जो है वो जंगें जीती जा सकती हैं। और मैं ये कहता हूँ कि ये चेहरे जो होते हैं जज्बों के अक्कास होते हैं,
और इसकी सबसे बड़ी मिसाल मैं यहीं से ले रहा हूं कि जब कुरैश मक्का ने भेजा, अपने अफराद को भेजा, दो बंदों को भेजा, यके बाद दीगरे उमैर को भेजा, फिर दूसरे साहब को भेजा कि जाके देखो कि मुसलमानों की तैयारी कैसी है, उनके जज्बात कैसे हैं, तो वो जो कलिमात हदीस पाक में आते हैं वो बड़े काबिल गौर हैं। वो कलिमात वो कहते हैं वल्लाही मा रायतु जल्दन वला अददन, खुदा की कसम ना मैंने उनकी कुव्वत को बज़ाहिर देखा है ना ही उनकी ताकत देखी, वला हलकतन वला कुरान, फरमाते हैं ना मैंने उनके अंदर असलहा देखा ना घुड़सवार देखे हैं, मैंने इनमें से कुछ भी नहीं देखा। तो कहते फिर तुमने देखा, कहते मैं वला किन रायतु कौमन ला युरीदूना युऊब इला अहलिहिम, मैंने वो कौम देखी है जो ये अहद करके आई है कि अपने घर वालों के पास वापस नहीं लौटेगी, ये कौम मैंने देखी है। और जब इन जज्बों के साथ ये लोग आगे आए हैं तो फिर ये बात याद रखो, जिंदगी से ज्यादा मौत से एग्जैक्ट, ये बिल्कुल सही आपने फरमाया कि फरमाइए जिंदगी से ज्यादा मौत से मोहब्बत करने वाले हैं। तो ये आज बात याद रखो कि उनके चेहरों को मैंने पढ़ लिया, देख लिया, अब ये लोग वापस जाने वाले नहीं, ये तुम्हें तहे तेह करके अंजाम तक पहुँचा के और फतह कामरानी के साथ ये वापस लौटेंगे। अगली बात मैं देखता हूँ जो सरफरोशी के वाक़ियात, आप एक एक चीज़ को देखते चले जाइए, एनालाइज करते चले जाइए, आप हैरान हो जाएंगे। औफ बिन हारिस ये कहते हैं या रसूलल्लाह आप ये फरमा दीजिए मा युधी कर रब्बा का, आपका रब किस बात पे राजी, बिन अब्दे ही अपने बंदे से किस बात पे राज़ी होता है। आपने फरमाया कि मेरा रब राज़ी होता है कि तलवार बेनियाम हो और दुश्मन की सफ़े हो और बंदा उसके अंदर घुस जाए। आपने तलवार को नियाम से बाहर निकाला, ज़ेरा को उतारा और फिर आप मैदान के अंदर कूद गए और जामे शहादत नोश किया। अगली बात आप देखिए कि उमैर बिन हुमाम को देखिए, रिसालत इमाम अली सलाम मिलान फरमाया कूमो इला जन्नत अर्दुस समावात वल अर्द, उठो आ जाओ उस जन्नत की जानिब जिसकी लंबाई और चौड़ाई जो है आसमान और ज़मीन से ज़्यादा है। आते हाथ में खजूरें हैं, खा रहे हैं, कहते हैं बखिन बखिन वाह वाह या रसूलल्लाह क्या ये जन्नत ऐसी है उसकी लंबाई और चौड़ाई इस आसमान और ज़मीन से ज़्यादा है। फरमाया हाँ आसमान और ज़मीन से ज़्यादा है। आपने खजूरें हवा के अंदर उछाली और कहा कि मैं ये समझता हूँ कि इनको तनावुल करने में खाने में जो वक्त सर्फ होगा वो मेरे और जन्नत के माबैन हायल हो रहा है, देर हो जाएगी, हाँ देर हो जाएगी, ताखीर हो जाएगी, तो मैं ये समझता हूँ कि इनको खाने के दौरान जो वक्त सर्फ होगा वो भी मेरे लिए ज़्यादा है। उछाली खजूरें उसके बाद आप मैदान काजार के अंदर थे। अलामा बरकाती ने जो बात इब्तदाई फरमाई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले अंसार की तरफ देखा, पहले मुहाजरीन की तरफ देखा, मुहाजरीन ने सारा अपना जो यकीन दिलाया तो उसके बाद फिर अंसार उठे, तो वो जो वाक़या है ना, एक तो उसमें बहुत दिलचस्प बात यह है कि हज़रत जो थे अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह फ़कीह उम्मत, आपका सहाबा में बड़ा मकाम है और अब्दुल्ला बिन मसूद की फ़िक्र जो है वो अलग उस पर मुदवन हुई है, तो ये सारी उम्र कहते थे हज़रत मिकदाद जो थे वो इनके मुकाबले में इल्मी तौर पे बहुत फ़र्क था, वो कहते थे यार मेरा सारा इल्म ले लो कुरान और हदीस का फ़िका का और मुझे वो एक फ़िक्रा दे दो जो मैदान बदर लगने वाला था और तुमने ये कहा था, वो फ़िक्रा क्या था। हफीज जलंदरी कहते हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लम ने पूछा ना सहाबा से तो उठे, तो वो कहते हैं कि उठे मिकदाद और ये अर्ज़ की है हादिये आलम नहीं है कौम मूसा की तरह कह देने वाले हम, नबी का हुक्म हो तो फांस जाएं हम समंदर में और जहां को जेर कर दे नाराए अल्लाह अकबर। अफगान मुजाहिदीन जो थे ना रूस के खिलाफ लड़ रहे थे, तो असाबे बदर के असमाए गिरामी उन्होंने वो जो थे अपनी जेबों में रखे होते थे, असाबे बदर के नाम लेने की भी बड़ी बरकत है। जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, ग़ज़वा बदर की जो है दास्तान है, अगर आप तारीख़ अरब पर नज़र डालें तो आपको ये मालूम होगा कि सरज़मीन अरब पर इससे पहले कोई बाज़ाब्ता इस तरह की जंग नहीं हुई। सही, ये जंग इस तरीके से हुई है कि जिसमें जंग के जो असूल और जो जंग के कवायद हैं और जो जंग की हिकमत अमली है उसका दोनों तरफ से बहुत शानदार मुज़ाहरा हुआ। अच्छा। लेकिन आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी क़यादत में
कुछ ऐसे फैसले किए जो कि जंगी हिकमत अमली के जो जो तालिब इल्म है, टेक्निकल जो स्ट्रेटजी है, उसके इतने शानदार मज़ाहिर सामने आए कि जिसकी मिसाल आप, अपनी मिसाल आप है। तारीख़ आलम में ना सिर्फ एक गजवा था, एक जंग थी, बल्कि इससे मसावात इंसानी, इंसानी हुकूक, जंग के दौरान क्या होगा, उसका डिसिप्लिन तरीक़ाकार क्या होगा, जंगी कैदियों के साथ क्या होगा और फौजें किस तरह तरतीब दी जाएंगी, इंटेलिजेंस का निज़ाम कैसे होएगा, सिपा सलार का अपने एक आम सिपाही के साथ कैसा क्या रबता होगा। मिसाल के तौर पर मदीना मुनव्वरा में आका अलैहिस्सलाम ने जाते ही मिसाक मदीना के बाद जो एक काम हुआ कि मुआखात करवाई सहाबा इकराम रिजवान अल्लाह अजमैन के दरमियान। आज आर्मी में एक रेजिमेंटेशन का एक कॉन्सेप्ट है कि एक ऐसी तादाद होती है अफवाज की, एक बटालियन है जो वो इकट्ठे रहते हैं, वो पूरे के पूरे मूव करते हैं मुल्क के अंदर, उनका पूरी बटालियन का तबादला होता है। ठीक, उनके दरमियान इस तरह की मुआखात और इतनी मोहब्बत और उल्फत पाई जाती है कि जिस तरह अपने भाई बहनों के साथ होती है, मरना जीना इकट्ठा। वो तो 70 ऊंट, 2 घोड़े, 313 बंदे बराबर चल रहे हैं और हजरत अली हैं और साथ दूसरे अबू लबाबा हैं, वो हजूर सलम के साथ तीन तीन सवार हुए ना, तो उन्होंने कहा या रसूल आप सवार रहे, हम पैदल चलते हैं। आपने कहा नहीं, तुम इससे ज्यादा ताकतवर हो, बराबरी का। एक्सीलेंट, वाह वाह। अच्छा, अब एक इस्तलाह जंग में बड़ी इस्तेमाल होती है, मोराल। कि कितने मोटिवेटेड थे हमारे सिपाही और दुश्मन के साथ जो उनकी नकलो हरकत पे नज़र रखना, उनकी तादाद कितनी है, उनके टाइमिंग्स क्या हैं, उनकी स्ट्रेटजी क्या है, वो किस जगह पर पड़ाव डालेंगे, उसके लिए इंटेलिजेंस का बड़ा शानदार निज़ाम रखा हुआ था। एक बड़ा मशहूर वाकया है जंग का, छोटा सा, कि दो लड़के थे जो ग़ुलाम थे कुरैश के, और वो पानी लेने किसी कुएँ पर आए और गिरफ़्तार कर लिया मुसलमानों के, हमारी जो इंटेलिजेंस फोर्स थी हमारी, उनको जब उनसे पूछा गया तो वो बताते नहीं थे, थोड़ा सा उनको मार कुटाई थोड़ी सी की ना तो उन्होंने बता दिया, उगल दिया, डराया था थोड़ा थोड़ा डराया था, लेकिन वो कुछ बता ना सके और सिर्फ इतनी बात का पता चला कि जी एक दिन लश्कर की तादाद पूछी तो बताया उन्होंने जी नहीं, लश्कर की तादाद कितने, आप ने कितने ऊँट जबा किए, कितने ऊँट खाते हैं रोज के, तो उन्होंने कहा जी कि कल 9 ऊँट जबा किए थे, आज 10 किए हैं। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 900 और 1000 के दरमियान तादाद है। ज्यादातर मुर्रखीन इस बात पे मुत्तफिक हैं कि कुफार की तादाद 950 थी। फिर कुछ फासला रेत के टीले हैं, जो लोग मेरे भाई बदर जिन्होंने देखा हुआ है वो देखेंगे कि बदर का जो इलाका है रेत के टीले हैं वहाँ पर, कि अरब का जो है सहरा है या पहाड़ी इलाका है, तो एक बहुत बड़े टीले के दोनों साइड पर फौजें ट्रैवल कर रही थी, थोड़ी बारिश हुई और आका अलैहिस्सलाम की स्ट्रेटजी ये थी कि जो जहाँ पर कुफार पड़ाव डालेंगे उसके जो करीब तरीन पानी का जो चश्मा कुआं होएगा उस पे कब्जा पहले करेंगे। ठीक, तो थोड़े से टाइम से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी अफवाज को लेकर वहाँ पहले पहुँच गए, बिल्कुल ये पहली शिकस्त हो गई उनकी। स्पीड भी, जिस स्पीड से गए ना काफर, वो एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहे थे, वो इतनी जल्दी नहीं कर रहे थे। अब जो तादाद की बात आप कर रहे हैं तो कुरान पाक में एक मकाम पर आया है कि जी तुम अगर 10 हो तो उनके 100 को शिकस्त दोगे, वो 1000 होंगे तो तुम 100 काफी हो उनके लिए। ये तो 1 से 10 का फार्मूला कुरान में है और आज तक चल रहा है, आज तक चल रहा है। ये 1 से 3 वाला तो बड़ा रैत की हुई है। मैं बताऊं कि जो अफवाज की तादाद है उसको अच्छी स्ट्रेटजी और मोराल के साथ लड़ा देना, पाकिस्तानी फौज की 1 और 7 की है ना आज भी, आज भी वो रेशा के साथ। एग्जैक्टली, अभी मैं आपने जनाब हफीज जलंधर रहमतुल्लाह अलैह के अशआर 2-3 आपकी इजाजत से सुना। जी जी जरूर। उन्होंने मुसलमानों की कमजोर जमात के उनवान से जो उनका जो है अशआर, उसमें से 3-4 मुंतखब अशआर हैं। इधर से जा रही थी एक जमात हक परस्तों की, बबातिन रोजादारों की, बजाहिर फाका मस्तों की, कोई सामान नहीं था, एक ही सामान था उनका, खुदा वाहिद नबी सादिक है ये ईमान था उनका, बनाकर अपने सीनों की सपर आयात कुरान को, बजाहिर चंद तिनके रोकने आए थे तूफा को, इन्हीं के नूर से हर सू उजाला होने वाला था, इन्हीं के दम से हक का बोल बाला होने वाला था। ये पूरी इस्लाम जंग की स्ट्रेटजी है और फ्यूचर आइन है मुसलमानों के लिए कि जंग कैसे लड़ी जाएगी, छोटी जमात होगी, कुरान की आयात को ढाल सीने पे बना के, यानी उनका करदार, उनका ईमान। कप्तान साहब, एक और बात देखें, मैदान बदर से एक ये भी पता चलता है कि दुआ जो है अल्लाह ताला के हुजूर
सिद्ध के दिल से उसकी कुव्वत कितनी, उसकी कुव्वत कितनी है कि एक बड़ा मशहूर जो आज फिजाए बदर पैदा कर फरिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं गर्दू से कतार अंदर कतार अब भी पे जोर है। आज भी हो जो इब्राहिम सा ईमा पैदा, आग कर सकती है अंदाज़े गुलिस्तां पैदा। क्या सुनाएंगे जी आप? जी, हज़रत इलामा इकबाल का कलाम है टॉपिक के हवाले से। हाँ। खुदी का सिर्रे निहां ला इलाहा इल्लल्लाह। सुभान अल्लाह। फरे बेसू दो जया
वसीले गुलाल का नहीं पाबंद, बाहर हो के खजा वेलकम बैक नाज़रीन इकराम। अलामा बदर साहब उमैर बिन अबी वकास 16 साल उम्र मैदान बदर में जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो सफ़ें बनाने लगे हैं तो इधर कभी छुपते हैं कभी उधर छुपते हैं। हज़रत साद बिन अबी वकास के ये छोटे भाई हैं वो उन्होंने नोट किया कभी अगली साफ में जा रहे हैं कभी पीछे कभी छुप रहा है कभी बैठ। उन्होंने कहा क्या बात है मसला क्या है? कहें मेरी उम्र छोटी है, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह पाक पड़ गई तो वो मुझे कहीं निकाल ना दें वापस ना भेज दें। यह है सहाबा के जज्बे, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तो कोई चीज़ ओझल होती नहीं। सवाल ही पैदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखा आपने कहा इधर आओ। उमैर क्या बात है? कहा या रसूल अल्लाह ये डर है लेकिन मैं बड़ा तकड़ा हूँ और मेरा निशाना बड़ा ज़बरदस्त है तीर का फला। आपने इजाज़त दे दी और कहा कि या रसूल अल्लाह मेरे अंदर जज्बा शहादत जो है तड़प रहा है, आप मुझे मेहरबानी करें। जाइए गए बड़ा ज़बरदस्त लड़ा ये नौजवान, कई काफरों को जहन्नुम रसीद करके शहीद हो गए। ये है सहाबा के जज्बे, लोग नहीं इस बात को समझते। जी मैं यही तो अर्ज कर रहा था कि जंगें जज्बों से जीती जाती हैं। हमने हमेशा जो हमारी मिसपरसेप्शन है वो है अफरादी कुव्वत अगरचे काउंट करती है, इसमें कोई शक नहीं। आप अगर अबू जहल की हलाकत का, उसके कत्ल का अगर आप देखें तो वो कौन से दो नौजवान थे जिन्होंने, आप देखिए कि दोनों खड़े किसके दाएँ बाएँ हैं, अब्दुर्रहमान इब्ने औफ के दाएं बाएं खड़े हैं और वो परेशान खड़े हैं सोच रहे हैं कि ये क्या हो गया मेरे दाएं बाएं, कोई ऐसे अगर जरी बहादुर और
तवाना साथी मेरे खड़े होते तो जब मैं हमला करता तो मेरे लिए मुमित और मुआविन साबित होते। वो ये सोच रहे हैं, इस सोच में गुम हैं, अचानक एक ने हल्का सा हाथ हमार अर्ज किया, चचा हल तो रिफो अब्बा जाहलिन, क्या आप अबू जहल को पहचानते हैं? ये कान में कही है बात। हाँ, कान में कही बात। की है। आहिस्ता से पूछते हैं, क्या आप अबू जहल को जानते हैं? इब्न औफ फरमाते कि मैं परेशान हो गया कि ये बच्चा सवाल कैसा कर रहा है। ये उस शख्स का पूछ रहा है कि जो सरकर्दा है और कायद है और लीडर है और सरदार है, कुफार का, मुशरिकीन का सरदार है, और उसके बाद इसको इससे क्या काम हो सकता है। इधर दूसरे ने सवाल किया कि क्या आप जानते हैं कि अबू जहल, पहचानते हैं अबू जहल को? आपने बोला तुम्हें उनसे क्या काम है? कहा कि हमें ये पता चला है कि हमारे नबी की बेअदबी करता है। अच्छा, आप देखिए, उन्होंने जो चीज़ फोकस की है वो फोकस उन्होंने ये किया है कि हमें सदमा इस बात का है कि वो हमारे नबी का गुस्ताख और बेअदब है, और हम ये समझते हैं कि जो नबी का गुस्ताख और बेअदब हो इसको इस धरती पर जीने का हक नहीं है और ना हम इसको जीने देना है। ये उन्होंने सबक दिया अहले ईमान को कि याद रखो, वो लोग जो बेअदब हैं और गुस्ताख मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम हैं उनको धरती पर जीने का हक नहीं है। और उसके बाद फिर आगे फरमाते हैं कि आपने फरमाया कि वो देखो सामने सफ़े दुरुस्त कर रहा है अबू जहल, फिर वो शेर की तरह झपटे और झपटने के बाद उसका काम तमाम कर दिया। वो बहुत फिर तफसील से वाक़ आता है, और आप देखिए जब रिसालत इमाम अलैहिस्सलाम के पास दोनों हाजिर हुए और हाजिर होने के बाद अर्ज़ किया कि मैंने अबू जहल को कत्ल किया, कि मैंने कत्ल किया, फरमाया अल्लाह अपनी तलवारें ले आओ, देख लेते हैं कि दोनों में से किसने कत्ल किया। दोनों की तलवारों पर खून लगा है, अर्ज़ किया जी यासम लगा हुआ है खून। अब दोनों की तलवारों को देखा, फरमाया तुम दोनों ने कत्ल किया है, तुम दोनों ने उसका सतन से जुदा किया, उसको हलाक किया है, तो आपने दोनों का दिल रख लिया। आप रिसालत इमाम अली साहब ने इरशाद फरमाया कि शैतान को दो दिन, एक हज के मौका पर यौम अरफा के दिन सबसे ज़्यादा जलील पस्त और रुसवा देखा गया और गज़बनाक देखा गया, और दूसरा उसको देखा गया गज़वाए बदर के दिन। कप्तान साहब, स्ट्रेटजी देखें ना, छोटी सी जमात बड़ी जमात के साथ लड़ रही है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुजूर सर बसजूद हैं और या हय्यु या कय्यूम का विर्द फरमा रहे थे अपने खैमे में, जो भी वो ऊपर बना हुआ था। लेकिन यहाँ ये बात अजीब हैरत आदमी हैरत में मुब्तला हो जाता है। मुअव्वज़ और मास, एक का बाजू कटता है, वो हुज़ूर सल्लम की बारगाह में चला जाता है, वो पाँव के नीचे रख के उसने बाज़ू अलग कर दिया, जाता है या रसूलल्लाह ये बाज़ू कट गया है, बस ये ज़रा हो जाए तो मैं ज़ोरदार लड़ सूँ। आप लोबे दहन लगाते हैं, वो ठीक हो जाए। दूसरे भाई का यहाँ से कलाई कट गई, वो भी कलाई लेके हुजूर की बारगाह में चला। कतादा अपनी आंख रख के ले जाते हैं, या रसूलल्लाह ये आंख मेरी निकल आई है। और हजरत उकाशा जो है वो तलवार कहते हैं या रसूलल्लाह टूट गई, एक छड़ी पकड़ा देते हैं। यहाँ नुसरत खुदाबंदी जो है वो भी अपने उरूज पे नजर आ रही है। जी, ये बड़ी शानदार मिसाल है कि हजरत औफ रज़ी अल्लाह अन्हु और हजरत मुअव्वज़ रज़ी अल्लाह अन्हु, जो शहदाए बद्र में जिनका नाम शामिल है, जब उतबा शैबा और वलीद मैदान में आए तो लश्कर इस्लाम से जो तीन सवार पहले निकले उनमें ये बच्चे शामिल थे और एक हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा। हाँ। ये तीन उठे तो कुरैश ने कहा कि हमारे हम नसब जो है वो सामने आए, हम इनसे नहीं लड़ते, हमारे मुकाबले हम पल्ला भेजो। मोटिवेशन का ये लेवल है। और किस तरह फौज तैयार की, एक एक सिपाही किस तरह जज्बा ईमान से सरफरोश, जज्बा शहादत शहादत से वो जो है उससे मामूर सरशार सरशार। और आप देखिए कि उधर से ये आलम था कि जब उन्होंने जंग के लिए आदमी इकट्ठे करने शुरू किए कुरैश ने, तो अबू लहाब ने अपना नाम कटवा लिया, जी मैं अपने हिस्से का एक आदमी दे देता हूँ। तो एक कुरैशी था जिसका नाम आसिम बिन हशाम था, उससे 4000 दिरहम कर्जा लेना था और वो नहीं दे सकता था, उसको जंग में भिजवा दिया और ख़ुद पीछे हो गया। अब ये हाल था। अब इधर से जो मोटिवेशन का लेवल है कि हज़रत अबू तालिब जो थे उनका एक शेर पढ़ा गया कि वनुसलम हत्ता नसरा हौलाऊ व नुज़िलो अन अबनायना वल हलाइल। ये हज़रत उबैदा बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु ने जब ज़ख्मी हुए तो उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया गया, तो उनकी पिंडली कट गई थी और उस हड्डी में से गोदा बह रहा था, तो उन्होंने पूछा आका क्या मैं शहीद हूँ, शहीदों में शामिल हूँ? तो आपने फरमाया कि बेशक आप शहीद हैं। और उन्होंने कहा कि आज अगर अबू तालिब यहाँ होते तो वो देखते कि उनके इस शेर का सही मिसदाक मैं हूँ। एक तरफ से ये जज्बा था और एक तरफ से जो है वो दुश्मनियाँ, ज़ाती दुश्मनियाँ, बेईमानियाँ, और करदार के अच्छे नहीं थे जो कुरैश का जो लश्कर था, ना असूलों के ऊपर वो सच्चे थे ना करदार के ऊपर सच्चे थे।
उन्होंने जो जो तौहीन की वो किस ज़ात की आका अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी करते रहे, कोई शेरों के ज़रिए से करता रहा, कोई रवैये के ज़रिए से करता रहा। और फिर जब हिजरत हुई तो मुसलमानों के रस्ते रोके, वहाँ मुसलमानों को सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अजमईन को मदीना आसानी से नहीं जाने दिया। कौन थे? गालबन ये अबू लहब था जो गया और अबू सुफियान को मिला इस शिकस्त के बाद, और उसने कहा कि क्या हुआ? कहता हम क्या लड़ते, वहाँ तो कुछ ऐसे लोग हमने देखे कि मुसलमान मुजाहिद इधर होते थे और अजीब सी उनकी वर्दियाँ थी सफ़ेद वर्दियों में, और मुसलमानों की तलवार उठती थी उससे पहले गर्दन उठ जाती थी, हम उनका क्या मुकाबला करते? यही तो इसी तरह है जी, इसी तरह मलाइका थी मुसव्वी मीन निशान लगाए हुए फरिश्ते, वो यही थे, उनके यूनिफॉर्म ही थे। हाँ तो ये कौन था? मेरे जेहन में नहीं आ रहा नाम, अबू लहब या गालबन, ये अबू सुफियान तो वहाँ ही था ना, पहुंच गया था, नहीं था उधर, ये इसने जाके बताया था कि हमारी शिकस्त का एक बात ये भी हुई है वहाँ, हम कैसे उनसे लड़ते। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो कमाल नहीं है, इस जगह अबू जहल गिरेगा, इस जगह उतबा गिरेगा, यहाँ शाबा गिरेगा, इमाम मुस्लिम की हदीस गिरेगा, ये सारी जगह जो है ये पॉइंट आउट कर इसमें मैं ये बात जाहिर करना चाहूँगा कि असल में यौमुल फुरकान तो है, लेकिन इसके बावजूद अगर हम देखें तो यहाँ सिर्फ जज्बा जिहाद ही नहीं बल्कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजजात की भी बहार है, बहार है, कमाल है, कसरत से मौजजात है। सबसे पहले देखिए हजरत सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु, इन्हें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आप मेरी बेटी की तीमारदारी करो, हाँ। आपको गनीमत में से हिस्सा मिलेगा, बदरी बन जाओगे। इसका मतलब यह है कि गनीमत में से हिस्सा मिलना मतलब आपको फतह का यकीन, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, ये आप फतह की बशारत दे के जा रहे हैं। फिर वहां जाना और फिर बारिश का बरसना, उस जगह का मजबूत होना, फिर उसके बाद कुओं के ऊपर कब्जा करना सरकार का खुद, उसके बाद फिर यह है कि फरिश्तों का मदद के लिए आना, और उसके साथ साथ ऐन मौका पर जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मट्टी का इशारा किया है, कुफार की निगाहों में मुसलमान मुजाहिदीन की तादाद का बढ़ जाना, उनको थोड़े मुसलमान नहीं नजर आ रहे, ज्यादा नजर आ रहे हैं। फिर इसके बाद और मुसलमानों को काफिर कम नजर आ कम नजर आ रहे हैं। फिर उसके बाद उसी जगह पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बमार इज़्र मैता इसी मौका पे आए जी, बमार मैता इज़्र मैता वलाकिन अल्लाह रहा। अच्छा उसके बाद आप ये देखिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निशान लगा रहे हैं, उसी निशान के ऊपर लोगों का गिरना, फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिसके लिए जिसको मुकाबले में भेजना वो उसी का कामयाब होना। वाह, हजरत उबैदा बिन हारिस जो है वो नाकाम नहीं है, नहीं। उन्होंने उसको जख्मी किया है, लेकिन खुद जख्मों की पादाश में बाद में शहीद हुए और उसका बदला पूरा हुआ। फिर आप देखिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने इस सारे मामले के अंदर जो अपने मौजजात की बहार दिखाई है वो ये दिखाई है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन सहाबा इकराम के दरमियान में पहले चक्कर लगा रहे हैं, ये है आपकी निस्बत जिस्मानी का लम्स, और इससे बढ़ के जंग सामने तलवारें चमक रही और सहाबा के ऊपर नींदारी हो रही सो गए अपने जासूस भेजे कुफारे मक्का ने, उन्होंने कहा देख क्या, उन्होंने कहा ये तो सोए पड़े, उन्होंने कहा इतना इन इत्मीनान है हमें तो नींद आ नहीं रही इधर। तो फिर आप उसके बाद ये देखिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हजरत उकाशा को वो छड़ी देना, हजरत सलमा बिन असलम को भी छड़ी देना, दोनों का तलवार बनना, हजरत कतादा की आंख का दुरुस्त करना, हजरत मुआज जो है उनके बाजू का दुरुस्त करना, मुआवज की कलाई का दुरुस्त करना, फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिर में जाके कुफार को फेंकवा कर उनके साथ जाके खिताब करना, और आपके खिताब की बरकत से जो सही बुखारी के अंदर लफ्ज मौजूद हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इन मुर्दों से कलाम किया है, हजरत कतादा कहते हैं अहयाहुमुल्लाह, अल्लाह ने हुजूर की पुकार के लिए इन मरे हुओं को दोबारा जिंदा किया। अच्छा, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 24 कुफारे मक्का जिंदा किए हैं। लोग तो कहते हैं कि एक जिंदा करना, हाँ। दो जिंदा करना सबूत नहीं, ये सही बुखारी की हदीस है कि उन 24 को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज पे जिंदा किया अल्लाह ने, सुना उन्होंने जी, और उन्होंने सुना, हुजूर ने खिताब किया। और उसके बाद फिर ये देखिए हजरत सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह ने पूछा कि यार सुनते
मुर्दे सुनते आप फरमाया तुमसे भी बेहतर ये सुन रहे हैं जो मरने के बाद की वो कैफियत ही और हो जाती है। अब इनको अजाब होने की ये दलील है, इसका ये मतलब है कि जिस्म खत्म हो गया, अजाब खत्म नहीं, उसका अजाब उसी तरह शुरू हो गया है और ये चलेगा इसी तरह। फिर इस जंग के बाद हजरत अब्बास रजी अल्लाह को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो खबर देना कि उम्मुल फजल को तुम इतना सोना दे के आए हो, फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसी जंग के बाद बात सुने, हजरत अब्बास के घर में चरागाह हुआ है जब मुसलमानों को फतह हुई है, ये तो वहाँ पे चरागा हुआ है। असल बात यही है कि अंदर से वो इस्लाम ले आए हुए थे, वो मसलियत के तहत, मसलियत के तहत था। और ये तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले फरमा दिया था कि अब्बास को मजबूर करके लाया जा रहा है, उसके साथ कोई सख्ती ना करे, या आपने पहले ये भी खबर दी, ये भी आपके अबुल बख्तरी और ये दो को लिहाज करना, ये मोजज़ात में से है आपके। इसी तरह फिर देखिए कि वो उमैर बिन वहब वो आया सफवान के साथ जिसने गुफ्तगु हिजर में की थी, और वहां से उसने कहा था कि मेरा बेटा उनकी कैद में है, अगर मेरा ऊपर कर्जा ना होता तो मैं जाके शहीद करता। हाँ। फिर इसका आना और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फिर खबर देना कि तुमने मुकामे हिजर पे बैठ के मेरे कत्ल की फलानिंग की है, इसका ये मतलब है कि अगर गिनते जाएं मुसलमान हो गए थे ये उसी वक्त आप इसी खबर पर मुसलमान हुए थे। उससे बात की थी कि तुम किसी को बताना नहीं, उसने कहा नहीं बताऊंगा, तलवार के ऊपर जहर लगा के आया है, तो आपने वो पूरी की पूरी उसकी खबर दे दी यहीं पर आकर मुसलमान। और वो उधर कह रहा था कि ऐ कुफारे मक्का, जिस बात से तुम परेशान थे ना कि बदर में तुमसे ज्यादती हुई, अभी तुम्हारे पास खुशखबरी आएगी, तुम्हारे सारे दुख दूर हो जाएंगे। और वो फिर एक एक आने वाले से पूछे कि बताओ उधर क्या हाल है, वो एक एक कर पूछे, अब वो जाहिर भी नहीं करना चाहता था। फिर जब उसको खबर मिली कि वो तो खुद मुसलमान हो गए उमैर बिन वहब, तो उसके सर पे पानी पड़ गया। अब ये चीज है कि सिर्फ गज़वाए बदर सहाबा का जज्बा, इसके साथ साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात की बात। अलामा बदर साहब जज्बे देखे ना, ये माएं बड़े लोगों को जन्म देती है, जिस तरह सैयदना सिद्दीक अकबर का वो कॉल है कि अब माओं के लिए बड़ा मुश्किल है कि खालिद बिन वलीद जैसे बेटे पैदा करें, इसी तरह हजरत अफरा ये मुअव्वज और मास की वालदा जो है इनके सात बेटे बदर में लड़े हैं जाके, कोई शक नहीं इसमें। और इसी तरह जो हारसा बिन सुराका रजी अल्लाह तआला की वालदा है, वालदा थी। वो क्या वाकया है आपके ज़हन में? बड़ी कमाल की बात है, हाँ, बेटा जवान हो और फिर शहादत की खबर मिल जाए, ठीक, और खबर मिलने के बाद फिर भी पाए इस्तकलाल ना डगमगाए। मैं समझता हूँ कि ये अल्लाह ताला की खास तौफीक है, खास तौफीक है, मगर ना माँ जितनी सेंसिटिव होती है उतना कोई रिश्ता हसास नहीं होता। माँ औलाद के हसासियत के हवाले से बामे उरूज पे होती है। रिसालत माँ वाले साहब की बारगाह में अर्ज किया कि असलम आप ये फरमा दीजिए, वो जिस्म का हिस्सा होती है ना औलाद, बिल्कुल, वो जो नाफ काटते हैं ना पैदाइशी के बाद, उसका हिस्सा होती है जिस्म का, माँ के औलाद जो है वो जिस्म का हिस्सा होती। माँ कभी औलाद पर समझौता नहीं करती, कभी नहीं देखा मैंने कि औलाद की दुख पर या खुशी पर वो समझौता कर जाए, अपनी जान तक कुर्बान कर देती है। लेकिन यहाँ की वो सवाल कर रही हैं, यार असलम मुझे ये फरमा दीजिए कि मेरा बेटा शहीद हो गया, मेरे इल्म में है, मैंने जान लिया, बस ये फरमा दीजिए कि मेरा बेटा जन्नत में है या नहीं है, मुझे ये फरमा दीजिए, वगरना आज मैं ऐसा नौहा पढ़ूंगी कि पहाड़ों के जिगर फट जाएंगे। हुए हुए हुए। और फरमाती हैं कि पहाड़ों पहाड़ पिघल जाएंगे, उनके जिगर फट जाएंगे, और कोई माँ ऐसी नहीं जो अश्कबार ना हो। आज मैं ऐसा नौहा पढ़ूंगी, मुझे ये जमानत दे दीजिए। आपने फरमाया अल्लाह की बंदी तुम एक जन्नत की बात करती हो, ये तो आठ जन्नतें हैं, और उन आठ जन्नतों में सबसे आला तरीन जन्नत जन्नत फिरदौस के अंदर तेरे साहबजादे तेरे बेटे वहाँ मौजूद हैं। आपने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इत्मीनान हो गया। अब माँ का हौसला तो देखिए ना, माँ का हौसला कितना बुलंद था कि बेटे का सुनने के बाद जन्नत का पूछ रही हैं, जन्नत का सवाल कर रही हैं, बेटे की शहादत का गम नहीं है, उस तरफ उनका बिल्कुल ध्यान तक नहीं जा रहा। फरमाती है कि मुझे खुशी इस बात की है कि मेरा बेटा जो है जन्नतुल फिरदौस के अंदर पहुंच गया। और मैं फिर वो दोबारा बात दोहराऊँगा कि असल में ना सिर्फ ये, अच्छा वो माएँ कैसी थी आप ये देखें ना कि माँ बेटे को जख्म लग जाए तो सारा रात सोती नहीं है, रात भर जाके बुखार हो जाए, बुखार हो जाए, सा खांसी आ जाए, खांसी आ जाए, तो बेकरार और बेचैन हो जाती है और हालत इस तरह में रहती है जब तक बेटे को सेहत जो है वो अल्लाह ताला ताना फरमा दे। वही माँ अपने हाथों से बेटे को मैदान कारजार में उतार रही है, मैदान जिहाद में उतार रही है, और इस जज्बे के साथ कि मेरा बेटा या शहीद होगा या गाजी बन के लौटेगा, दोनों में से एक काम। कप्तान साहब बदर का वाकया हो गया, बाद में फिर एक मार्का आ जाता है, दरपेश होता है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान फरमाते हैं कि सब मुसलमान जो है वो इकट्ठे हो जाएं और जहाद के लिए जाना है, ऐलान सैयदना बिलाल हबशी बुलंद आवाज से करते हैं। सुबह की नमाज के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाते हैं तो एक खातून खड़ी है लपेटा हुआ एक बच्चे को। आपने पूछा ये क्या बात है, उसने कहा सरकार ये उसका बेटा है,
इसका बाप बदर में शहीद हो गया था। या रसूल अल्लाह, मेरे पास और कुछ नहीं था, यही एक बेटा है, इसको आप कबूल फरमा लीजिए। तो आप सुन सो आप दीदा हो गए, आपने पूछा कि इसको क्या करेंगे, ये तो बच्चा है, नन्ना दूध पीता हुआ। उसने कहा यार सुल्ला, जब आपकी तरफ तीर आएंगे ना तो इसको बतौर ढाल इस्तेमाल कर। ये दुनिया में ये जज्बा किसी उम्मत में देखा है? 124,000 अम्बिया की उम्मतों में देखा है? मूसा अलैहिस्सलाम की कौम कहती है आप और आपका रब लड़े, इन्ना हाउ ना कायद हूँ। ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं इली इली लिमा सबकता नहीं, या अल्लाह ये किधर गए, किधर गए सारे, ये मेरे साथी जो थे सारे भाग गए आखिर में। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सहाबा इकराम है उनकी जो कुर्बानियाँ हैं, साबियात की जो कुर्बानियाँ हैं, जो उन्होंने सरफरोशी के नकूश क्या रोशनी के मीनार छोड़े हैं, उसका कोई मुकाबला हो सकता है? नन्ना बच्चा लेके माँ खुद पेश कर रही है। जी ये तो अजीब एक लोग थे, कमाल उनका जज्बा ईमानी। एक एक मुजाहिद की दास्तान ऐसे ही है। आप जो शहीद बदर हज़रत साद बिन खैसमा रज़ी अल्लाह अन्हु को देख लीजिए, जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदीना शरीफ तशरीफ़ ले गए तो कुबा में दो मुख्तलिफ़ रिवायात हैं कि इनके घर पे क़याम हुआ या हज़रत कुलसूम बिन हदम रज़ी अल्लाह अन्हु के घर पे क़याम हुआ। अब उनका जो मकान है वहाँ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको इज़्ज़त बख्शी, रौनक बख्शी और फ़जल बख्शा के वहाँ पर नमाज़ पढ़ी और वो एक मस्जिद, तारीख़ की किताबों में उसकी तस्वीर अभी भी मौजूद है। जो आजकल मस्जिद कुबा का जो मेहराब से जो फ्रंट वाला बरामदा है, मेहराब से दाएं तरफ का जो कोना है उसमें वो शामिल कर ली गई है। तो ये वो लोग हैं जिनके घर मस्जिदों के हिस्सा बने। और कौन सी मस्जिदें आप देखें, अजमत देखें उनकी, उन्होंने तो जी भर के बड़े सैर होकर जो है ना वो जो रहमत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे फैज़ याब हुए, वो अल्लाह ताला के बहुत बरगुजीदा और सिलेक्टेड और चुनिंदा लोग थे जिनको ये यकीन था कि जी आका अलैहिस्सलाम उनके सामने है और रहमतुल आलमीन यही है। ये सब की यही मिसाल है। अब एक जो हौज़ आपने जब बनाया बदर में तो उसका पानी पीने के लिए बाकी कुएँ बंद कर दिए गए टेम्परेरीली, कुरैश जाते थे वहाँ पानी पीने के, उनको मना नहीं किया। अल्लाह, अच्छा जी, पानी पीते रहे धड़ाधड़। सका जी आओ इधर, को भी पानी पिलाया है। पानी पिए, लेकिन एक मज़ेदार बात ये हुई, तारीख में लिखा है कि तबरी ने लिखा है कि उस हौज़ का जिस मुशरिक ने पानी पिया है वो सारे बदर में वो जहन्नम वासिल हुए हैं। एक हकीम बिन हज़ाम उसमें से बचे जिनको पकड़ने लगे। खदीजा तुल कुबरा के ये भतीजे हैं, भांजे हैं, भतीजे हैं गलत, जो बाद में मुशर्रफ बा इस्लाम हुए, यानी उन्होंने मुसलमान होना था तो वो भाग गए और वो बच गए। बाकी जिसने बदर के कुएं का पानी पिया मुशरिकीन में से, वो सब जहन्नम वासिल हुए। शेर मियां दाद आपकी तरफ क्या सुनाऊं? ये गासब नात रसूल मकबूल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूल खुदा सैयद दो सरा, ऐ शाह अंबिया, ऐ मेरे मुस्तफ़ा, मुझको तेरी कसम तुझसा कोई नहीं। रसूल यार भी आए जहान में, लेकिन कोई भी साहिब उम्मुल किताब हो न सका।
तेरी कसम तुझसा कोई नहीं, मुझको तेरी कसम तुझसा कोई नहीं, आका मुझको तेरी कसम तुझसा कोई नहीं, मुझको तेरी कसम तुझसा कोई नहीं। रसूल और भी आए जहान में लेकिन आका मुझको तेरी कसम तुझसा कोई नहीं, मुझको तेरी कसम तुझसा कोई नहीं। ईसा को भी देखा, मूसा को भी देखा, यूसुफ को भी देखा, मगर मुझको तेरी कसम तुझसा कोई नहीं। को देखा हसीन देखे जमील देखे पर एक दूसरा तुम्हें को देखा, मुझको तेरी कसम दूसरा कोई नहीं, मुझको तेरी कसम दूसरा कोई नहीं। शाह यसरबी तेरे हुस्न की इस ताब जो करे हम सरी, न गुलों में ऐसे शगुफ्तगी, न ये रंग न ये ताजगी, ये अनोख छप ये नई भवन, ये अदाएं प्यारी ये सादगी, तेरी मिसल कोई हुआ नहीं, दर सदके जाऊं मैं या नबी, मुझको तेरी कसम तुझसा कोई नहीं, मुझको तेरी कसम। शाहे उम्र तुमने तो देखे हैं हंसी, बतलाओ तो कैसे हैं हम। रूहुल अमी कहने लगे शाह तेरे रूह की कसम, आफा कहा दर्दी दायम, मेरे बुता मर्जी दायम, बिस्यार खूबा दी दायम, लेकिन तो जीने दी गरी, मुझको तेरी कसम तुझसा कोई नहीं। तेरी कसम तुझसा कोई नहीं, मुझको तेरी कसम तुझसा कोई नहीं, आका मुझको तेरी कसम तुझसा कोई नहीं। जो भिखारी तेरी कसम तुझसा कोई नहीं, मुझको तेरी कसम तुझसा कोई नहीं। तेरे दीद करने को खुद खुदा तुझे पास अपने बुला लिया, तो बैठा के सामने ये मुझको तेरी कसम तुझसा कोई नहीं, जिसको तुझसे शाह कोई निस्बत हुई, तुझसे शाह कोई निस्बत हुई, उसको दुनिया के गम से
तेरी कसम तुझसा कोई नहीं, हाँ मुझको तेरी कसम तुझसा कोई, आपका मुझको तेरी कसम तुझसा कोई नहीं, मुझको तेरी कसम तुझसा कोई, हाँ तुझसा कोई, हाँ तुझसा कोई कोई खास वाकया सुनाने जी थी। मैं ये अर्ज करना चाहता था कि पहले नंबर पर तो हमें अपने अकायद की मजबूती चाहिए जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए रास्ता मुतय्यन किया है। जब आप मदीना मुनव्वरा से जिहाद के लिए निकले हैं बद्र के लिए, तो एक शख्स जो है इंतहाई माहिर है जंग के अंदर और बड़ा जरी है, बहादुर है, वो आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हर्रा के मुकाम पर, तो कहने लगा हुजूर मैं आपके साथ चलना चाहता हूं। हजरत उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका तैयबा ताहिरा, आप इसकी राविया हैं। तो उस वक्त ये हुआ कि आपने फरमाया कि तुम पढ़ो ला इला इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह कलिमा पढ़ो, तो उसने कहा नहीं मैं तो नहीं पढ़ूंगा, मैं तो इसलिए चल रहा हूं कि आपके साथ जाके दुश्मनों से लड़ूंगा, अपनी माले गनीमत में से हिस्सा लूंगा। आपने फरमाया इन्ना ला नस्तईनु बिमुशरिक, हम किसी मुशरिक से कोई मदद तलब नहीं करते। सहाबा कहते हैं हमें थोड़ी मायूसी हुई भी नहीं, ये बंदा बड़ा जंगों का तजर्बा रखता है, इसको साथ होना चाहिए, लेकिन रह गया। उसको दोबारा फिर जोश आया, ज़ुल्हुलैफा जहां से लोग एहराम के लिए मदीना मुनव्वरा से निकलते हैं एहराम बांधते हैं, वहां पर आ गया, फिर कहने लगा हुजूर मैं आपके साथ जाना चाहता हूं। आपने फरमाया पढ़ो कलिमा, उसने कहा नहीं, आपने फिर वही जवाब दे दिया हमें तुम्हारी मदद की जरूरत। तीसरी दफा फिर आपका सफर आगे जा रहा है, फिर वो आया तो उसने कहा हुजूर आप मुझे माले गनीमत का कोई तसव्वुर नहीं रहा, आपके दो दफा इनकार ने मेरे दिल में इस्लाम की मोहब्बत पैदा कर दी, अब मैं कलिमा तैयबा पढ़ूंगा और जाके जामे शहादत भी नोश करूंगा। ये उनके अंदर जज्बात पैदा करना है, और फिर आगे जब जंग हो रही है ये बड़ा बाजी, असल सहाबा ने तो ये साबित कर दिया गैर मशरूत मोहब्बत लामहदूद वफादारी। जी दुआ कर लें जी, सब मिलके नाज़रीन सामीन सब मिलके दुआ करेंगे। अल्लाहुम्म सल्ली अला सैयदना मुहम्मद व अला आलि सैयदना मुहम्मद व सहाबे सैयदना मुहम्मद व बारिक व सल्लम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार व अदख़िलनल जन्नत मअल अबरार या अज़ीज़ या गफ़ार या रब्बल आलमीन या अरहमर राहिमीन। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। या इलाहल आलमीन अपने करम अपने फ़ज़ल से अपनी अज़मत व शान के तसद्दुक़ अल्लाह करीम हमारी सब की जो जिन्होंने इस वक्त हाथ तेरी बारगाह में उठाए हैं उन सब की दुआएँ दिली आरज़ूएँ कबूल व मंजूर फरमा। हुज़ूर रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तसद्दुक़ में अल्लाह करीम जो असहाबे बदर थे उनके दर्जात को बुलंद फरमा, शहदाए बदर के दर्जात को बुलंद फरमा, शहदाए बदर के उस जज्बे के सदक़े उन कुर्बानियों के सदक़े अल्लाह करीम हमसे ये जो मुसीबत और आफत है इसको टाल दे। अल्लाह करीम हमारी मस्जिदों की रौनकों को बहाल कर दे, हमारे मदारस की रौनकों को बहाल कर दे। अल्लाह करीम मुसलमानों में बाहमी इतफाक को इतिहाद पैदा फरमा। अल्लाह करीम अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा इश्क़ मोहब्बत अता फरमा, पाकिस्तान की हिफाजत फरमा, हिफाजत करने वालों की हिफाजत फरमा, एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए नील के साहिल से लेकर ताबखा के काशगर। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़े ही व नूर अरशे ही व ज़ीनत फ़र्शे ही मुहम्मद व आलि व सहाबी अजमाइन बिरहमति का यार हमर राहिमीन। जी जनाब ना इज़्ज़त ना शोहरत नज़र चाहिए जी मेडल जी, इसकी बड़ी फरमाइश आ रही मुझे। अच्छा ना शरीफ ना इज़्ज़त ना शोहरत नज़र चाहिए मुझे, आपका संगे दर चाहिए। सुभान अल्लाह। गाजी के दिन और गाजी की रातें अल्लाह का जिक्र और आका की बातें। सुभान अल्लाह। जिक्र और आका मुहम्मद की बातें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये दुनिया भूल जाती है, ये दुनिया भूल जाएगी मोहब्बत
मुस्तफा की बस हमारे काम आएगी। ना इज्जत ना शोहरत ना जर चाहिए, आपका संग दर चाहिए, आपका संग दर चाहिए। किसी की नजर में रहूं ना रहूं, किसी की नजर में रहूं ना रहूं, मुझे आप ही की नजर चाहिए, आप ही की नजर चाहिए, मुझे आपकी ही। ये तुराश है बहरो पर चाहिए, ये तुराश है बहरो पर चाहिए। पढ़ो उनका कलमा करो हक अदा, पढ़ो उनका कलमा करो हक अदा। अगर खुल्द में तुमको घर चाहिए, अगर खुल्द में तुमको घर चाहिए, अगर खुल्द में तुमको घर चाहिए, मैं हूँ आपका उम्मती या नबी, मैं हूँ आपका उम्मती या नबी। शफाअत मुझे चारा कर चाहिए, मुकद्दर में ये ही गोहर चाहिए, बुलाए मुझे गाजी कहकर हुजूर, बुलाए मुझे गाजी कहकर हुजूर, बुलाए मुझे गाजी कहकर हुजूर, बुलाए मुझे गाजी कहकर, मुझे बस यही करो फर चाहिए, मुझे बस यही करो फर चाहिए, मुझे बस यही कर के मदीने वल मुँह मैं अकर तेनु याद करा, याद करा मैनु हर पास दिसना तेनु याद करा, हाँ करके मदीने वालूं याद करा। आका तेरी याद सतावे, आका तेरी याद सतावे, मेरे दिल नू चैन ना आवे, मेरा कहंदा ए लूं लूं मैं आका तेनु याद करा, करके मदीने वालूं मैं आका तेनु याद करा, याद करा करके मदीने वालों याद करा। मौला गाजी अलमा वाले अपा दे खैर फकीरानू, मौला गाजी अलमा वाले अपा दे खैर फकीरानू, मौला गाजी अलमा वाले अपा दे खैर फकीरानू, बालिया पा दे खैर फकीरानू, मीरा गौसल आजम जीलानी उजड़ी नू वसा वे ते कोई गल नहीं, मीरा गौसल आजम कोई गल नहीं, कोई गल नहीं, मेरे बाग खिजां विच रहम
रहमत दा मीरा मेरे बाग खजावे रहमत दा सदा मी बरसावे ते कोई गल नहीं पीरांदा सारा जग केंदा तेनू पीर पीरांदा सारा जग केंदा मेरा यार मिलावे ते कोई गल नहीं तेनू पीर पीरांदा सारा मेरा यार मिलावे ते कोई गल नहीं दाता फैजे आलम दाता फैजे आलम उच्ची शान वाले मेरे बाबा दे दरबार चिड़िया बोल दिया चिड़िया बोलन सखी दुआरा साबर पाक दा पीर प्यारा सब दा उथे होवे गुजारा हक फरीद दा मारो नारा चिड़िया बोल दिया बाबा दे दरबार चिड़िया बोल दिया हां गंज शकर नू पीर बना ले दिल दे सारे रोग मटा ले अपनी किस्मत आप जगा ले जा अखियां नाल फरीद दिला ले चिड़िया बोल दिया बोल दिया नबी ने वेख्या अली नूआ क्या नबी ने वेख्या अली नूआ क्या ए मेरे लाल ने हुसैन ते हसन नबी ने वेख्या साडा मान ने मेरी जान ने साडा मान ने बड़े कमाल ने हुसैन ते हसन गोदी ची लेके दुआं आका चुम दे रहंदे सी हसन हुसैन नू तक के सब नू के हो कहंदे सी मेरे जिगर दीन दा ए फखर इन मदनी गौर अल्लाह दे दीन नू इना लेना ते
हसन नबी ने वेख्या अली नू आख्या ए मेरे लाल ने हुसैन ते हसन बड़े कमाल ने हुसैन ते हसन है बेमिसाल ने हुसैन ते हसन